यहाँ पे तो पाकिस्तान बहुत ही तेजी के साथ इंडिया को पीछे छोड़ दे रहा है। लगता है इंडिया वाले ने वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया, तो फटाफट यार आप लोग वीडियो को लाइक कर दो, जिससे कि हमारे इंडिया इस गेम को जीत जाए। और दोस्तों पाकिस्तान तो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है, बल्कि बहुत ही तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है। लगता है पाकिस्तान वाले ने भर भर कर कॉमेंट किया है, तो गाइज इंडिया वाले भी फटाफट लाइक कर दो यार। और गाइज हमारा भी इंडिया पाकिस्तान को पीछे छोड़ दिया है। लगता है कि आज हमारा इंडिया जीत ही जाएगा। तो गाइज यहाँ पे इंडिया जीतने वाला, और गाइज यहाँ पर इंडिया इस मैच को जीत चुका है।